अस्सलाम वालेकुम। पाक फ़ोन्स पे वेलकम। दोस्तों ये मेरे पास एक टेक्नो का फ़ोन है और इसमें जो है ना रिंगर का मसला आ रहा है। इसको आप लाउड स्पीकर भी कह सकते हैं। तो ये किसी भी फ़ोन में अगर आपके पास ये प्रॉब्लम आ रही है तो इसको किस तरह हम चेक करेंगे और किस तरह ठीक करेंगे। सिंपल सी चीज़ है जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ, क्योंकि मैंने नोट किया कि जो है ना इसमें कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो आप कर नहीं सकते। तो कस्टमर का ये कहना है कि जब ये फ़ोन गिरा है उसके बाद से इसकी आवाज़ जो है ना ख़राब हो गई है स्पीकर की। तो चलिए चेक करते हैं और फिर मैं आपको दिखाता हूँ कि क्या फ़ॉल्ट हो सकता है या क्या है इसमें। मैं अब रिंगर की आवाज़ कम करके ज़्यादा कर रहा हूँ ताकि ये साउंड सुनाई दे हमें। तो यहाँ पे भी आप अंदाज़ा लगा लें। और एक इसमें वीडियोस पड़ी हुई हैं। अब कोई भी मैं वीडियो ऑन करने की कोशिश करूँगा जिसमें साउंड हो, तो चलें इसको ऑन करके देखते हैं। नहीं, ये पर्सनल है तो शायद आवाज़ आ रही है लेकिन कम होगी। अब इसको हम जो है ना सबसे पहले कहाँ से स्टार्ट करेंगे, देखेंगे कि इसमें जो है ना ये इसकी जाली तो नहीं बंद हुई पड़ी। अक्सर औक़ात ऐसे होता है कि ये जाली डस्ट की वजह से बंद हो जाती है और उसकी वजह से फिर प्रॉब्लम आती है। तो आवाज़ क्योंकि बाहर नहीं निकल सक रही तो फिर ये प्रॉब्लम आती है। तो मैं इसको जो है ना साफ़ करने की कोशिश करूँगा। बारीक नीडल लेनी है और इसको जो है ना जाली को ख़राब नहीं करना, इसको जस्ट साफ़ करना है। तो मैंने इसको कुछ साफ़ कर दिया है। अब नोट करते हैं, देख सकते हैं कि हल्के हल्के से सुराख जो है ना मैंने कर दिए हैं। अब देखते हैं कि ये कोई फ़र्क पड़ा है इसमें। तो अब इसकी आवाज़ बिल्कुल ठीक हो गई हुई है, ज़रा सी भी छनक नहीं आ रही उसमें। अगर बैक चलते हैं तो मैं आपको दिखाता हूँ, इसकी बेल की आवाज़ सुनाता हूँ। सॉरी, अब ये बेल की आवाज़, इसमें कोई छनक नहीं आ रही, बिल्कुल क्लियर होगी। तो ये था कि इसकी जाली बंद थी। जब मैंने इसको खोला तो मैंने नोट किया कि इसमें जो है ना हम बाहर से इसको कर सकते हैं। तो दुआ में याद रखिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।